Hi dear friends, firstly I'd like to say that I am not just very happy for this unit, for the producer and director sahab and the cast. I'd say that I am overjoyed. Some of the enthusiasm, some of the joie de vivre, some of the excitement that these people oozed out, I was sitting right in front, it caught me by the throat. And I said, I know as an actor, as a person who's part of the film industry, what one feels when something is successful. Firstly, sir, Jain sahab, aapko bahut bahut mubarak ho. Aapne bahut bada kadam uthaya, sir. Aur aapke liye itna khush hoon main aapko bayan nahi kar sakta. Aur baaki cast, mujhe lagta hai, 6 mahine ki taiyari. Ganguly sahab, sir, you are great, sir. I bow to you as an actor. This is मुझे पिताजी ने ये सिखाया था बलराज साहनी साहब ने कि this is not an actor's medium बेटा, तूने एक्टर अच्छी मजा लेना है तो जाके थिएटर पे काम कर, this is a director's medium. जो वो कहता है उसका नजरिया बिल्कुल सही होता है, तो उसमें टांग मत अड़ाना कभी, सुन जो कहता है फिर वही कर. So sir, this is the credit goes to you, the producer साहब. For supporting him, and the credit goes to you, sir, for orchestrating it so beautifully. और मुझे खास खुशी एक मैं अपनी पर्सनल चीज आपको बता दूँ. This is coming from my heart. मैं मेरी पढ़ाई हिंदुस्तान में नहीं हुई थी सिनेमा की, मैं गया था यूरोप पढ़ने के लिए. और मैं एक आपको बात बता दूँ कि लोगों में अभी तक इस बात का इल्म नहीं है, ये ज्ञान नहीं है अभी तक कि ये सिनेमा जो है हमारा, ये सिर्फ एंटरटेनमेंट नहीं है, ये बहुत इसका कितना बड़ा असर पड़ता है हमारे ऑडियंसेस पर, उसके बारे में बहुत कम जानते हैं लोग. मिसाल के तौर पे यू डोंट हैव द फेंटेस्ट आइडिया व्हाट अ वेरी वेरी इफेक्टिव एंड स्ट्रांग मीडियम आवर्स इज. I remember my father told me that he changed his entire world view when he was in London working for the BBC, and he saw a Russian film called The Circus in those days, in the 30s or the early 40s, and he became a Marxist till the end of his days. I remember when I was in school in Pune, Raj Kapoor sahab's movie was released, one of the movies Awara. हमें तो अलाउड नहीं था देखना, मैं बहुत छोटे थे, मगर आई रिमेंबर आफ्टर दैट एवरी यंग फेलो कट ऑफ हिज ट्राउजर्स एंड वाज गोइंग अराउंड इन सिटी लाइक दिस, ऑल द ट्राउजर्स वर कट ऑफ. सो एंड मोर देन एनीथिंग एल्स आई नो दैट दिस मीडियम हैज अ फैंटास्टिक इफेक्ट ऑन द चिल्ड्रन. व्हेन अ फिल्म मेड फॉर चिल्ड्रन इज सक्सेसफुल आई फील ओवरजॉयड. आई एम क्वाइट श्योर, यू नो, इट कैन चेंज अ पर्सन्स लाइफ. टॉकिंग अबाउट मी, some idiot when I was about 6 or 7 years old showed me a film of a German film called The Doctor, the Cabinet of Dr. Caligari. It's a masterpiece. It's in the history of cinema. They have shown that again and again. But it shows about the how you see a madman sees the world from his perspective. It looks very okay, but at the end of the film you realize the fellow was cracked. Yeah, right through my childhood I was wondering whether I was okay or not. Am I cracked or am I? Oh, because that picture got into my blood. So therefore, sir, I congratulate you, and Dada, I congratulate you for. So let me hug you, yaar. I'm so proud of you. I would like to actually hug the whole team, because your success is the success not only of the film industry but of the whole country. Because I would love to hug you, but I'll have to do it very carefully. I am sure, ladies and gentlemen, at the end of what I'm going to say is that this film will bring you the other laurels, not only in Mumbai, not only in Maharashtra, and not only in the entire India. Sir Jain sahab, this is going to bring you laurels all over the world. And this is just, get ready all of you, get ready all of you, this is just the first award you've received. There are going to be many more, sir. Thank you very much. All over the world. God bless you all. Thanks for inviting me. It's been a joyful experience, my coming here. God bless you sir. And Ranveer sir has done a wonderful job in the movie, and he created a different scene. Ranveer
in the film. Ranveer always does a brilliant job. Actor to act to, yaar, tu Punjabi jaffi paya. I know what a tough job actors is. It's people don't take it seriously. They say, yaar, ye to actor hai, chalo, theek hai. But you don't know. He knows how much blood, sweat and tears goes into every shot. And unless you do it, it doesn't tell on the screen. So I'm sure you put in a lot of hard work. And I wish every actor had the same attitude to work as he has. Bless you, beta. God bless you. And God bless you all, ladies and gentlemen. Thanks for a lovely, lovely experience, sir. सबसे पहले तो थैंक यू फॉर कमिंग हियर एंड इट्स रियली नाइस टू बी ओवर हियर फॉर दिस ब्यूटीफुल फिल्म ब्लू माउंटेन्स एंड थैंक्स टू सुमंदा फॉर गिविंग अस द अपॉर्चुनिटी टू बी अ पार्ट ऑफ इट द होल फिल्म जो पूरी पिक्चर है इट हैज बीन वेरी ब्यूटीफुली क्राफ्टेड इट इज अ ब्यूटीफुल डिजाइन इट लुक्स लाइक अ पोर्ट्रेट एंड बहुत ही अच्छा काम किया है रणवीर हैज डन अ फैबुलस जॉब एंड यथार्थ एंड डीसी एंड ऑल ऑफ देम हैव बीन वंडरफुल एंड व्हाइल वर्किंग ऑन द सॉन्ग्स यू सी म्यूजिक इज आई फील म्यूजिक इज लाइक द सोल समवेयर म्यूजिक हैज टू कम इन फ्रॉम द हार्ट टू टच द हार्ट सिंस द सब्जेक्ट वाज सो इमोशनल एंड सो ब्यूटिफुल आई हैव बीन अ जज फॉर अ रियलिटी शो वॉइस ऑफ इंडिया And I've really seen kids, what they go through. And after hearing the subject and talking to Sumanda, I really wanted to do this film. And it was a beautiful, beautiful journey with nostalgic moments. And I'm just cherishing those moments when we work together. And it's so nice to be appreciated. After हम जब बड़ी पिक्चरें करते हैं तो बहुत कुछ वी अज्यूम थिंग्स कि बहुत कुछ होने वाला है बहुत कुछ हो जाता है बट देर आर फिल्म्स जिसमें एफर्ट बड़ा होता है और जिसमें जज्बा होता है जिसमें हम लोग बहुत मेहनत करते हैं जब वो चीज़ रिकग्नाइज होती है व्हेन दैट कम्स आउट ना इट्स अ डिफरेंट फीलिंग ऑल टुगेदर एंड इट हैज बीन अ वंडरफुल जर्नी And I'm sure everybody's going to love it. Thank you so much. And Hazel, I want. जन्म से पहले जन्म माँ मैंने तुझ में लिया ओ जन्म से पहले जन्म माँ मैंने तुझ में लिया तूने ही हर पल मुझे जीने का जज्बा दिया कर्ज तेरा ओ माँ कर्ज तेरा ओ माँ सितारों से भी ज्यादा है I love you more inspired me to write this song and it really came to me naturally I was just wondering I just contact with Montida also talk with him that but jo bhi aaya hai wo naturally aaya and it was from my pure heart I just feel the song the situation and I just feel the expressions which Sumanda narrated me and it came to me naturally so I really love this song and I would say love you mom Thank you so much. I want you to stay here. करवा लिया है लोगों ने नितिंदा आप प्लीज आएंगे नितिंदा इज सच अ वंडरफुल सिंगर यू ऑल नो हिम फॉर हिज सॉन्ग नीले नीले अंबर सो नितिंदा ने बहुत ही अच्छा जस्ट गिव अ वेरी बिग हैंड नितिंदा ने इतना बढ़िया परफॉर्म किया नितिंदा का परफॉर्मेंस एक्चुअली बहुत टफ था उनको बोला था कि आपको अनु मलिक जी जिस तरह से जो है लोगों मतलब माँ बहन करते थे आपको जो है वैसा इमेज बना के चलना है तो नितिंदा ने जो है वाकई में वैसा परफॉर्म किया एंड आई विल जस्ट गिव द माइक टू नितिंदा फॉर सम टाइम गुड इवनिंग एवरीवन जैसे सब बोलते हैं कि वो सब नेचुरल आ गया तो मैं भी बोलूंगा अनु मलिक का भी नेचुरली आया बिकॉज आई रिमेम्बर व्हेन आई रीच द सेट
it's the first time that I've acted in a feature film. Well, it's the first time that I've acted. When I reach the sets, always it's like, jab aap set pe pahunchte ho, you ask the director, the assistant director, bhaiya script do yaar, let me just buy out the dialogues and everything. तो सुमन दा को मैंने जब बोला स्क्रिप्ट दो, he said no script for you. I said भैया ये कैसे करेंगे? He said no, you have to be एकदम spontaneous होना है आपको, जो आपके दिल में आता है वो आपको बोलना है. तो जितना भी मैंने एक्टिंग की है पिक्चर में, जितने भी सीन्स, उसमें कोई स्क्रिप्ट नहीं थी, कुछ नहीं था. इट वॉज ऑल फ्रॉम माई हार्ट विच जस्ट केम आउट. वट एवर डायलॉग्स आई हैव सेड इज स्पॉन्टेनियस ऑन द स्पॉट. एंड आई एम वेरी लकी टू हैव वर्क विद सुमन, वेरी लकी टू हैव वर्क फॉर दिस मूवी. एंड आई एम श्योर कि ये पिक्चर सुपर हिट होने वाली है. लाइक समबडी सेड ओवर हियर, नॉट जस्ट इन इंडिया बट ऑल ओवर द वर्ल्ड. बिकॉज हमारा जो प्रोटैगनिस्ट है पिक्चर का, it is not only India, we have an American idol, we have a Singapore idol, every country in the world has got idols. So this movie is going to be a super hit all around the world. Wish you all the best on that. सबसे पहले तो ब्लू माउंटेन मूवी का बताया कि इंटरनेशनल फिल्म चिल्ड्रंस अवार्ड में उसको मतलब अवार्ड मिला गोल्डन एलिफेंट, तो आप क्या इस पर सोचते हैं? बहुत बहुत खुशी हुई है हम सबको ही, पूरी टीम को, कि ब्लू माउंटेन जो 19th इंटरनेशनल चिल्ड्रंस फिल्म फेस्टिवल है हैदराबाद में, उसमें गोल्डन एलिफेंट जीती है. बिकॉज ये एक ऐसी फिल्म है जो हम सभी ने इस वजह से नहीं की कि यू नो कि चलो कोई एक और फिल्म कर रहे हैं, बिकॉज इसका सब्जेक्ट ऐसा था जो कि एवरीबॉडी वाज इन्वेस्टेड इन इट इन देयर हार्ट. हर एक ने दिल से फिल्म करी है. सब्जेक्ट ही ऐसा है विच डिमांड्स के आपके इमोशंस को ऐसे टैप करती है वो, बिकॉज यूनिवर्सल स्टोरी है एक बच्चे की और उसकी जो जर्नी है, म्यूज़िकल जर्नी है इनटू उसमें उस रास्ते पर क्या उसके फेलियर्स हैं, क्या सक्सेसेस हैं, उनके क्या इमोशनल इम्प्लिकेशंस होते हैं, किस तरह उनसे डील करना चाहिए, किस तरह माँ बाप का क्या उसमें क्या हिस्सा होता है, क्या होना चाहिए. सो इन सभी चीज़ों को एड्रेस किया है बहुत ही एक स्वीट और पॉइंटेंट स्टोरी के साथ सुमन गांगुली ने. सो आई एम वेरी हैप्पी एंड मैं चाहूँगा कि ये फिल्म जब लगे, हमारे प्रोड्यूसर हमारे साथ हैं राजेश जी, जब लगे तो ऐसे टाइम पे लगे जब खास करके बच्चे और पेरेंट्स ये फिल्म सब देख पाएँ. अगर नॉर्मली मूवीज़ की बात करें तो चाइल्ड्स के ऊपर मूवीज़ बहुत रेयरली बनती हैं, बट अब जो बनती हैं उसको काफ़ी सराहा जाता है, तो आप क्या सोचते हैं इसके ऊपर? बिल्कुल, मैं समझता हूँ जो वैसे तो हर फिल्म इंडस्ट्री का, चाहे हमारी अपनी बॉलीवुड हो या हॉलीवुड हो या हर फिल्म इंडस्ट्री का ये इंडेवर होता है कि ऐसी फिल्म बने जो बच्चे भी देख पाएँ, यानी कि फैमिली एज अ होल देख पाए, बिकॉज दैट इज़ द बेस्ट वे फॉर रेवेन्यू जनरेशन. बट सिर्फ बच्चों के लिए फिल्म बनना उन सब्जेक्ट्स पर जो सिर्फ बच्चों पर स्पेसिफिक हों, ये वाकई हमारे यहाँ तो कम है. आई थिंक उसको और आजकल और भी कम हो गया है आई फील, बट आई थिंक उसको बढ़ावा देना चाहिए, बिकॉज देर आर मेनी स्टोरीज विच कैन बी टोल्ड एंड टू अ सेगमेंट आई थिंक विच इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट इन सोसाइटी विच इज़ चिल्ड्रन. अगर आपके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो मूवी के अंदर आपके करेक्टर को प्ले करने में आपको कितनी मुश्किल आती है या फिर कोई क्या प्रॉब्लम है? नहीं, देखिए मैंने जैसा कहा ना, जो हमारे डायरेक्टर हैं सुमन दा, उन्होंने बहुत ही एक यूनिवर्सल थीम पे फिल्म बनाई है. मैं पिता का रोल करता हूँ फिल्म में यथार्थ के कैरेक्टर का, और मैं नया नया पिता बना ही था जब मैंने ये फिल्म साइन की, बिकॉज आई कुड सी इन अ वे माई ओन चाइल्ड, अगर कल को वो बड़ा हो और उसमें उसकी कोई ड्रीम्स ऐसी हो, किस तरह से वो जर्नी अगर अनप्रिपेयर्ड चला जाए, क्योंकि मुझे तो हो गए अब 20-22 साल हो गए ये धंधे में, तो मुझे तो अंदाज़ा है कि यहाँ पे किस किस घाट का पानी क्या पीना पड़ता है. बट आजकल हम लोग देखते हैं जो इंस्टेंट फेम, इंस्टेंट सेलिब्रिटी का जो एक गाजर जो लटकाई जाती है आजकल पब्लिक के आगे रियलिटी टीवी के नाम पे या इंटरनेट के नाम पे, हम नहीं रियलाइज़ करते कि वो एक बच्चे पर क्या बीत सकती है जब वो जर्नी पे वो बच्चा जाता है. सो इमीडिएट कनेक्ट था मेरे लिए, एंड मैं बहुत इमोशनल होकर मैंने ये फिल्म साइन करी थी,
और आज जब फिल्म गोल्डन एलिफेंट जीती है आई फील वेरी गुड एंड आई फील हैप्पी कि इस फिल्म को अवार्ड मिला है. आई स्टार्ट विद ऑन स्टेज विद द रेंडिशन ऑफ मैकबेथ एज क्लाउंस विच इज़ डायरेक्टेड बाई रजत कपूर. इट्स कॉल्ड वॉट इज डन विच ओपन्स डे आफ्टर टुमारो इन कैलकटा. सो आई लीव फ्रॉम हियर एंड गो स्ट्रेट फॉर रिहर्सल्स. इन बॉलीवुड वेल आई हैव अ कपल ऑफ बॉलीवुड फिल्म विच आर ऑलरेडी शॉट एंड दे विल बी रिलीज एट सम पॉइंट. आई डोंट नो वेन बट If we are talking about outside of Bollywood, I am going to start a film in January, which is going to be directed by Konkana, and she'll tell you more about it when she. So outside of Bollywood, as in it's not a Hindi film. It's kind. Well, I don't think you can call it Bollywood because it's an Indian film, but I don't know if you can call it Bollywood because it's not your song and dance affair and. So offbeat, parallel cinema. Offbeat, that must be offbeat. So what kind of a movie? I mean, if you could. Like I said, you have to talk to the director. I can't say so anything. Konkana is director. Yes. So will she be acting it along with? This all questions regarding this you Blue have Mountain. To ask. You have to Come ask. On, sir. Let's talk about Blue Mountains tonight. Yeah. Anything else you want to know about Blue Mountains? Yeah. Yeah. सर ये मैंने ऐसे ही उगानी शुरू करी थी लेकिन अब मैकबेथ कर रहा हूँ तो उसके काम आ रही है ये. थिएटर पे मैकबेथ करूंगा ना दाढ़ी इसमें अच्छा लगेगा. सर वन लास्ट थिंग, जैसे आपने खुद ही बताया कि 20-22 साल इस धंधे में हो गए एंड सुमन सर इज अ न्यू वन, सो कहीं ना कहीं आपको फील हुआ कि आप. नहीं नहीं नॉट एट ऑल. सुमन दा तो ऐसे लग रहा था कि मेरे सीनियर हैं. ऐसे लग रहा था कि वो मेरे भी सीनियर हैं. हालांकि मेरे से शायद कम ही फिल्में उन्होंने की होंगी बट ही इज़ वेरी, उनका विजन शुरू से बहुत क्लियर था. मैंने आपको कहा जब कि मैंने नरेशन सुन के रोना शुरू कर दिया और फिल्म साइन कर ली तो आप सोच लो कितने नए हैं. बट ऑन सेट ऑल्सो ही वॉज ऑलवेज वेरी क्लियर एंड बहुत खूबसूरती से उन्होंने एक बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ें बड़ी सिंपलिसिटी से कही हैं. आपने भी कुछ अपने इनको सजेशन दिए जैसे कि रियलिटी शोज से रिलेटेड भी है ये फिल्म, आपने भी आप इंडस्ट्री करके 20-22 साल से हाट हाट का पानी पी रहे हैं, आपने भी इन प्रोड्यूसर या डायरेक्टर साहब सजेशन दिए कि इसमें सब्जेक्ट कुछ इस तरह की चीज़ें मेरे साथ भी हुई हैं तो इसको भी डाला जाए? नहीं ऐसा कुछ नहीं था बट यही है कि ये फिल्म क्योंकि मुझे पता है छोटी फिल्म है आप लोग ज़्यादा साथ नहीं देंगे क्योंकि इसमें आप लोग क्योंकि बड़े स्टार्स नहीं हैं बट ये ऐसी फिल्म है जो जैसा मैंने सुमन दा को कहा था आई एम जस्ट हैप्पी बीइंग पार्ट ऑफ दिस फिल्म बिकॉज इसका मैसेज यूनिवर्सल है, बहुत स्ट्रांग है, बहुत इमोशनल है. सो आई डिडंट रियली मतलब कुछ ऐसा आई डिडंट हैव एनीथिंग ग्रेट टू कॉन्ट्रीब्यूट लाइक दैट, इट वॉज ऑलरेडी ग्रेट. आपके आप भी एक परिवार हैं, आपके परिवार में भी बच्चे हैं, वाइफ है, माँ बाप हैं, सब हैं और मैं सरतिया कह सकता हूँ आज, ये नहीं कि मेरी फिल्म है और मैं इसे प्रमोट कर रहा हूँ, इसको देखने के बाद अगर आपकी मम्मी या आपके बहन की आंखों से अगर आंसू नहीं निकले तो आप वापस पैसे ले जाइएगा मुझसे, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूँ. सिर्फ मम्मी और बहन क्यों, मैं तो कहता हूँ पापा और बेटे भी रोएंगे. पापा और बेटे भी रोएंगे, मतलब इस तरह का सब्जेक्ट है इसमें और दिल को छूने वाला है. आप भी जब अपने परिवार के साथ ये फिल्म देखेंगे तो आपको लगेगा कहीं ना कहीं समाज में ही कोई योगदान आपने भी दिया, आप अपनी तरफ से जो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, क्योंकि चूँकि बजट फिल्म का छोटा है और हम अभी नए आए हैं इस लाइन में, लेकिन चूँकि हमें जो अवार्ड मिला है वो ये दर्शाता है कि हो सकता है हम लंबी रेस के घोड़े हों और रणवीर सर जैसे लोगों के साथ जिन्होंने इतनी फिल्में करी है, अगर हम जैसे नए लोगों के साथ अगर इनका हाथ है और आप लोगों का अगर साथ मिल जाए तो मैं सरतिया कह सकता हूँ कि कहीं अगले आने वाले 2-3 वर्षों में हो सकता है अच्छी बाइट देने का मौका मुझे भी मिले. आज तो मैंने आपसे ये बाइट कह के ली है कि मेरी भी ले लो, लेकिन एक दिन हो सकता है आप ये पूछे कि ज़्यादा मत कहिए आप, ये जो है ना मेरी भी ले लो बाहर मत कहिए. स्क्रिप्ट, अ गुड स्क्रिप्ट एंड अ गुड स्क्रिप्ट. So, I feel from the word go, this was a fantastic script. Ranjeev sir, you wrote it beautifully. Jayan sir.